अस्सलाम वालेकुम। हमें बनाना है पहला हम बनाना है हमें डबल रिवर्टेड डबल स्ट्रैप चेन बट जॉइंट। इसका हम पहला फ्रंट व्यू बनाएंगे प्लेट्स का। उसके लिए हम लेंगे पहले अप्रोक्सीमेट 350 mm का एक लेंथ लेंगे। फिर हम लेंगे प्लेट्स का थिकनेस, हमने लिया है 25, इसलिए हम ऑफसेट कर देंगे 25 mm। करने के बाद अब हमें स्ट्रैप्स का ऊपर डालते हैं हम डबल स्ट्रैप, तो दोनों स्ट्रैप का हमने लिया है लेंथ T2, वो होता है 0.75 इंटू टी, हमने वो होता है 18.75 कर देंगे दोनों साइड ऑफसेट। फिर हम इसका मिड पॉइंट देखेंगे, क्योंकि हमने बर्ड जॉइन लिया है इसलिए हम बर्ड जॉइन में मिड टू मिड एच टू एच वो करते हैं जॉइन प्लेट्स को। करने के बाद अब हमें रिवर्स का सेंटर लाइन डालना है, इसलिए हम कर देंगे यहाँ से एक लाइन डालेंगे। इसी को हम कर देंगे ऑफसेट। ऑफसेट हम करना है 1.5D, वो होता है 45। अगेन हमें करना है ऑफसेट, वो करना है हमें 0.8 पी आर होता है चेन रिवेटिंग में 0.8 पी आर हमारा है 3D, वो हमने किया है। हम कैलकुलेट करने पर आता है हमें 72 चेन रिवेटिंग में। इन सबको हम कर देंगे सेंटर लाइन से डिनोट। अब हमें करना है शेंक का डायमीटर लेना है, उसके लिए हम करेंगे, वो होता है हम डी होता है 30, फिर 15 ऑफसेट कर लेंगे। ऑफसेट करने के बाद हमें शेंक का बनाना है डायमीटर, उसका होता है डी। डी हमने लिया था 30, इसीलिए हम 15 पे कर देंगे ऑफसेट। दोनों साइड करने के बाद हमें थोड़ा एक्सटेंड कर देंगे ऊपर तक।
करने के बाद अब हमें बनाना है स्नैप हेड का विड्थ। वो होता है 1.6D, वो आता है 48, इसलिए हम ऑफसेट कर देंगे 48 पे 24 पे। करने के बाद अब हम अगेन ऑफसेट कर देंगे स्नैप हेड की हाइट को। वो होता है 0.7D, वो आता है कैलकुलेट करने से 21। करने के बाद हम करेंगे विद द हेल्प ऑफ 3 आर्क पॉइंट की मदद से स्नैप हेड बनाएंगे। ये होगा, इसी को हम कर देंगे मिरर। इसमें नीचे बनेगा वो। बनाने के बाद हम कर देंगे रेगुलर लाइंस को ठीक। हम इस सारे को कर देंगे कॉपी। इन सबको कर देंगे हम सिलेक्शन कर देंगे। कर देंगे इसको कॉपी। अब हम कॉपी कर देंगे। 2 रिबन बन गए, तीसरा चौथा। ये बन गए हमारे रिवेट्स। ट्रिम कर देंगे। अब हमें करना है फ्लैट कमांड यूज। इसके लिए हम पहला करेंगे ऑफसेट 45 पे। हम कर देंगे हम कर देंगे फिलर कमांड इस्तेमाल।
अब हमें करना है इसे रोटेट बाई 10 डिग्री। इसे भी देखिए, इसे हम -10 डिग्री करेंगे। हम करेंगे फिलेट कमांड यूज। फिर कर देंगे इन दोनों का हम मिरर। अगेन कर देंगे फिलेट। करने के बाद अब हम करेंगे इसको जिगजैग बनाएंगे जिसको dt कमांड से कर देंगे फिलेट शो। इसे हम कर देंगे कॉपी। फिलेट 2 लिख देंगे। कंपेयर देंगे ट्रिम। कर देंगे इसको कॉपी। फिर यहाँ स्ट्रेप 1 इसको कर देंगे कॉपी। फिर कर देंगे इसका नाम चेंज स्ट्रेप 2। करने के बाद हम करेंगे इसका हैचिंग। करने के बाद हम करेंगे स्ट्रेप्स का हैचिंग। उसकी हम कर देंगे डिफरेंट हैचिंग ताकि डिफरेंस हो।
हैचिंग करने के बाद हम कर देंगे, इनका कलर थोड़ा चेंज कर देंगे। हम कर देंगे डायमेंशनिंग। ये हमने लिया था 72। अगेन ये हमने लिया था 90 जो आ रहा है। ये हमने लिया था अगेन 72 और ये हमने लिया था 1.5D 45। ये भी हमने लिया था 45। और हमने लिया था प्लेट की थिकनेस 25 और स्ट्रैप का लिया था हमने 18.75। ये यहाँ तक हमारा फ्रंट व्यू कंप्लीट हुआ है। अब हम बनाएंगे टॉप व्यू। उसके लिए प्रोजेक्शन लाइन लेंगे हम कॉर्नर से थ्रू एक्सएल लाइन से। कॉपी कर देंगे। प्रोजेक्शन लाइन डालने के बाद अब हम टॉप व्यू बनाएंगे प्रोजेक्शन लाइन्स के थ्रू। लाइन खींचेंगे, इसी को हम कर देंगे ऑफसेट 3D पे। 3 और D हमने लिया था 30 तो हमारा होता है 90। हम इन सारे को हम कर देंगे सेंटर लाइन से डिनोट। कलर भी चेंज कर देंगे ग्रीन से। अब हम बनाएंगे टॉप व्यू शेंग का, जो हमें सर्कल दिखेगा। उसका अगेन शेंग का
जो डॉटेड आएगा हिडन, क्योंकि हमें टॉप से दिखेगा नहीं। और इन दोनों कर देंगे हम कॉपी। ये हमारी चेन है, इसीलिए चेन चेन शेप बनेगा। गलत बन गया। ये बन गया हमारा स्नैपकट का टॉप व्यू, सॉरी रिवर्स का टॉप व्यू। इसको कर देंगे ट्रिम, सॉरी। ट्रिम कर देंगे सारों को। इसे भी इन सबको भी, जो अब हमें जरूरत नहीं है। करने को हम करेंगे मैच प्रॉपर्टीज को। हम प्लेयर्स खींचेंगे। यहाँ zigzag है। बनाने के बाद प्लेयर्स का zigzag भी बनाएंगे बाहर हो रहा।
लेट्स बनाने के बाद हम स्ट्रैप्स बनाएंगे। स्ट्रैप के लिए उसी तरह हम यहाँ से खींचेंगे एक लाइन। यहाँ भी हम zigzag बनाएंगे। के बाद अब हम बेकर उस सबको ट्रिम कर देंगे इसको। चेंज कर देंगे सेंटर लाइंस को। और इसको भी हम चेंज कर देंगे हिडन लाइन से। इसको भी हमें हिडन लाइन से बनाना है। हिडन लाइन से चेंज कर देंगे। अप्रोक्सीमेट हमारा कंप्लीट हुआ है लगभग। हम कर देंगे डायमेंशनिंग। हमने यहाँ के लिया था 3D 90 आ रहा था, 90 आ भी रहा है। हम dt कमांड से प्लेट शो कर देंगे। किसी को कॉपी कर देंगे यहाँ पे।
चेंज कर देंगे, 2 कर देंगे। इसको हम कर देंगे थोड़ा रोटेट। हम कर देंगे इसे कॉपी। चेंज कर देंगे से। दूसरा स्ट्रिप हमें नहीं दिखेगा, इसीलिए हमें स्ट्रिप वन ही दिखेगा। इसमें कर देंगे कलर चेंज। यहाँ शो कर देंगे। इसको एरो लगाएंगे यहाँ। इसको कर देंगे कॉपी, है ना, मिरर, सॉरी। dt कमांड से कर देंगे इसे x। फिर कर देंगे इन दोनों को कॉपी। कॉपी करेंगे, कॉपी करके इसको साइट। ठीक कर देंगे। डायमेंशंस का कलर चेंज। ये हो गया हमारा डबल। ये बन गया हमारा डबल रिवेटेड डबल स्ट्रैप चेन बट जॉइंट। डबल रिवेटेड डबल स्ट्रैप डबल स्ट्रैप चेन बट जॉइंट।
कर देंगे इसे। इसका कलर भी चेंज कर देंगे। ये हो गया हमारा बन के तैयार डबल रिवेटेड डबल स्ट्रैप बर्ड जॉइंट। थैंक यू।